बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं लाइफस्टाइल हेल्थ चैनल और मैं हूं डॉक्टर आरिफ। सर्दियों का मौसम जो है वो शुरू हो चुका है। बकरियां पालने वाले जो हजरात हैं वो इन दिनों में काफ़ी परेशान होते हैं, क्योंकि सर्दियों में बकरियों को बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ जाता है, जिनमें खांसी, नज़ला और ज़ुकाम सर फहरिस्त है। बल्कि हमारे कुछ साथियों ने यह भी कहा था कि आप इस पर मखसूस किस्म की वीडियो बनाएं, ताकि हम बकरियाँ जो पालते हैं हजरात वो अपने तौर पर बकरियों को नज़ला, ज़ुकाम और ख़ास तौर पर जो खांसी है, चाहे वो खुश्क खांसी है या बलगमी खांसी है, उसके बारे में हमें बताया जाए कि हम खुद कौन सी मेडिसिन जो है वह जानवर को दे सकते हैं। तो आज हम आपके साथ 5 नुस्खे जो हैं वो शेयर करेंगे, देसी नुस्खे, जो कि आप घर में उनको बड़ी आसानी के साथ बना सकते हैं। ये सिर्फ देसी नुस्खे नहीं, बल्कि ये इतने कारगर हैं कि ये इंसानों में भी ये इस्तेमाल होते हैं और अपना बेहतरीन रिजल्ट देते हैं। अब आ जाते हैं कि खांसी और नज़ला ज़ुकाम जो है वो बकरी को होता क्यों है। सबसे पहले आप इस चीज़ का ख्याल रखिए कि जब भी आपने सर्दी का मौसम शदीद शुरू हो गया है, तो आपने अपने जानवर को, चाहे वो बकरियां हैं चाहे बकरे हैं, उनको सर्दी की शिद्दत से आपने बचाना है। रात के टाइम आपने चूँकि बकरी जो है ये गर्मी का जानवर है, सर्दी का नहीं। जिन इलाकों में ज़्यादा सर्दी होती है वो अपने जानवरों को अच्छी तरह से जहाँ पर बांधते हैं वहाँ पर अच्छी तरह से उस कमरे को ढाँप के रखें। खुद अंदर जाके देखें कि कमरा गर्म हो गया कि नहीं। बकरियों के नीचे जो जगह है वो देखें कि वो खुश्क है कि नहीं है, और खुश्क नहीं है तो वहाँ पर तूड़ी या रेत वगैरह या मिट्टी वगैरह जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो नीचे रखें, ताकि वो जगह जो है वो खुश्क रहे। क्योंकि रात सारी जब ठंड रहती है तो उस ठंड की वजह से होता क्या है कि जो सांस की जो नालियाँ हैं वो सिकुड़ने लगती हैं। जब ठंडी जगह पर जानवर सांस लेता है फिर जानवर को खांसी शुरू होती है। खांसी की बेशुमार वजूहत है जानवर की। सबसे पहले अगर हम देखें तो इन्फेक्शन है, कहीं जानवर को बुखार हुआ, उसकी वजह से जानवर को खांसी भी साथ शुरू हो गई। बुखार ख़त्म हो गया लेकिन खांसी जो है वो बदस्तर मौजूद है। इस तरह पीपीआर जो मर्ज़ है, पीपीआर, इसमें भी जो है मर्ज़ ठीक हो जाता है लेकिन खांसी जो है वो बाद में रहती है। फिर इसी तरह अगर लंग वर्म्स हैं जानवर के अंदर, इनके फेफड़ों में किरण पड़े हुए हैं, तो फिर भी जानवर में जो खांसी है वो लगातार रहती है। मेडिसिन भी आपने दे दी लेकिन खांसी जो है वो ख़त्म नहीं हुई। इसी तरह जानवर जो है उसने यक ठंडा पानी जो है वो पी लिया। ये खास तौर पर ख्याल रखें कि बकरियों की जो मैनेजमेंट है, जो रखने का तरीका है, ये बहुत ज़रूरी है कि आप ये देखेंगे आप उसको चारे में क्या दे रहे हैं। चारा उसका साफ सुथरा हो, गला सड़ा ना हो, दाने उसके गले सड़े ना हो। जो पानी उसने भी सर्दियों में पीना है वो पानी फ्रेश पानी आपने देना है, ताकि यक ठंडा पानी ना पिए। अगर यक ठंडा पानी पी लेगा, बहुत ज़्यादा सुबह सुबह उठते ही पी लेगा, या रात का पड़ा हुआ पानी पी लेगा, तो फिर भी जानवर को जो है वो खांसी का मसला शुरू हो जाएगा। इस तरह कहीं ऐसी जगह है जहाँ पर धुआं बहुत ज़्यादा है, जहाँ पर मिट्टी बहुत ज़्यादा उड़ रही है, तो वो ऐसी सूरत हाल में अगर जानवर ने उसको सांस के जरिए अंदर ले गया है तो फिर भी फेफड़ों में जो इन्फेक्शन जो है वो बढ़ जाती है, फेफड़े सूज जाते हैं, जानवर को खांसी जो है वो शुरू हो जाती है। भेड़ों और बकरियों में विटामिन ए की अगर शदीद कमी हो जाती है तो फिर भी जो फेफड़े हैं उनमें बीमारियों के खिलाफ लड़ने की ताकत कम हो जाती है, और जानवर को जो है वो खांसी का मर्ज़ जो है वो भी लाहक हो जाता है। जहाँ पर दूसरे मर्ज़ आते हैं, यहाँ भी खांसी का मर्ज़ भी साथ ही आ जाता है। ये चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ नुस्खे बताने से पहले कि आप जो बुनियादी चीज़ें हैं उनका ख्याल रखिए, ताकि जानवर खांसी तक पहुँचे ही ना। जब बकरों और बकरियों को जब खांसी शुरू होती है तो आपने देखा कि वो इतनी ज़्यादा शदीद शुरू होती है कि 50 किलो का जानवर हुआ दिनों में 25 किलो का हो जाता है। बकरियां अगर आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा कमज़ोर और बिल्कुल साथ जुड़ी है, लगातार खांसी कर रही हैं। खांसी जो है इसका सारा का सारा तरक जो है वो फेफड़ों से है। अगर फेफड़े सही तरीके से काम नहीं कर रहे तो ज़ाहिर है जानवर ने कमज़ोर होना ही होना है। इस तरह बकरे आपने रखे हुए हैं, बहुत सेहतमंद तंदुरुस्त बकरा था, लेकिन जब खांसी की शिद्दत हुई है तो जानवर जो है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गया। अब आ जाते हैं अपने नुस्खों की तरफ कि आपने ऐसी सूरत हाल में क्या क्या देना है। अभी आपके साथ 4-5 नुस्खे जो मैं शेयर करूंगा, जो चीज़ें आपके पास मौजूद हों आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहला जो बेहतरीन नुस्खा है वो है शहद। शहद जो है ये आपने लेना है 1 चम्मच। खालिश शहद आप ले लें, लेकर रख लें, क्योंकि ज़्यादा महंगे नहीं है। अगर आप किसी फार्म से शहद लेते हैं तो 1000-1200 रुपये किलो जो है वो शहद मिल जाता है, बड़ी मक्खी का। अदरक आपने जो है उसका पानी निकाल लेना है, 1 चम्मच अदरक का पानी और 1 चम्मच जो है वो शहद का पानी, जो शहद है, इन दोनों को आपने मिक्स करना है। सुबह शाम आपने अपने जानवर को देना है कि 1 चम्मच शहद, 1 चम्मच अदरक सुबह के टाइम, 1 चम्मच अदरक का पानी और 1 चम्मच शहद जो है वो आपने शाम को। ये आपने कम से कम 5 से 7 दिन देना है। इंशाल्लाह उम्मीद है कि इसी से जानवर जो है वो मुकम्मल रिकवर हो जाएंगे, खाने पे उतर आएंगे, अच्छी और सेहत हो जाएगी इनकी। अब जो दूसरा नुस्खा है उसको नोट फरमा लीजिए। दूसरा नुस्खा बहुत सादा सा नुस्खा है। इसमें आपने आधी चम्मच जो है वो हल्दी लेनी है, छोटी आधी चम्मच हल्दी लेनी है, और इसके अंदर आपने 3 चम्मच जो है वो पानी के डालने हैं। इसको अच्छी तरह से हिला के बजरिया सिरिंज आपने जानवर को पिला देना है, और ये 24 घंटों में 1 मरतबा पिलानी है। 5 दिन तक आप पिलाएंगे तो इससे भी आपके जानवर की खांसी जो है बेहतर हो जाएगी, क्योंकि हल्दी जो है ये सोजिश को ख़त्म करती है। खांसी होती है उस वक्त जब फेफड़ों की नालियाँ जो है वो सूज जाती हैं, सांस की नाली सूज जाती है,
तो अदरक जो है उसकी जो आपको हल्दी है, हल्दी से जानवर की जो स्वेलिंग है, सूजन है, जो अगर इन्फेक्शन है बैक्टीरिया का, तो वो भी इंशाल्लाह इससे ख़त्म हो जाए, जानवर जो है वो ठीक हो जाते हैं। अब आ जाते हैं तीसरे नुस्खे की तरफ। तीसरे नुस्खे में आपने लहसुन जो है उसके आपने दो जो है वो लेने हैं, जिसको हम कहते हैं पोथी, एक पूरी होती है, लेकिन वहाँ से आपने दो उसके छोटे छोटे जो पीस हैं, जवे जो है लहसुन के, वो आपने लेने हैं। दो जवे लहसुन के ले लें, उनको आपने कूट लेना है। साथ जो एक बड़ा प्याज है उसको भी आपने कूट लेना, उसका भी आपने पानी निकाल लेना है। जो लहसुन के जवे हैं इनको भी आपने अच्छी तरह से कूट लेना है। उस प्याज, छोटे प्याज के साथ प्याज आपने इतना लेना है कि ये जो टोटल मिक्सचर है ये 2 चम्मच बन जाए। 1 चम्मच आपने सुबह देना है, 1 चम्मच शाम में देना है, यानी कि 2 जवे लहसुन के। और प्याज आपने उतना डालना है कि सारे में से, यानी कि थोड़ा सा प्याज डालना है कि सारे में से 2 चम्मच जो है, थोड़ा सा पानी आप डालना पड़ेगा आपको इसमें, ताकि आसानी से 2 चम्मच जो निकल आए। 1 चम्मच आप सुबह पिला दें, 1 चम्मच आप जानवर को शाम में पिला दें। बेहतर यह है कि इसके साथ थोड़ा सा गुड़ भी मिला लीजिए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब आ जाते हैं अपने अगले नुस्खे की तरफ, चौथे नुस्खे की तरफ। इसमें आपने क्या करना है कि इसमें आपने लेना है पुदीना। पुदीना आपने लेना है 1 मुट्ठी के करीब पुदीना लेना है। उसमें आपने 2 कप जो है वो पानी डालना है, उसको धीमी आंच पे आपने पकाना है। जब पानी 1 पाव रह जाए, तो यानी कि 1 कप जो है रह जाए, जो कि आपने 2 कप डालना है पानी, उसमें 1 कप जब पानी रह जाए तो आपने उसमें थोड़ा सा गुड़ भी मिक्स कर लेना है। गुड़ कितना मिक्स करना है? 2 चम्मच जो है वो गुड़, पिसा हुआ गुड़ जो उसमें मिक्स कर लीजिए आप। 10 से 20 ml आपने सुबह पिलाना है, 10 से 20 ml आपने शाम में पिलाना है। जो पुदीने का पानी है जो आपने निकाला था 2 कप, ये 10 से 20 ml, 10 से 20 ml का मतलब है कि छोटी बकरी है तो, या बकरा है तो 10 ml, बड़ा है तो 20 ml उसको सुबह शाम आपने पिलाना है। इससे भी जानवर जो है इंशाल्लाह बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं। एक और बेहतरीन नुस्खा है मुलट्ठी का। मुलट्ठी जो है इसकी आपने लेने हैं 2 चम्मच। पिसी हुई मुलट्ठी जो है ये आपने लेना है, लिकोराइस। इसको हम मुलट्ठी के आपने 2 चम्मच लेने हैं। मुलट्ठी चूँकि ये गांठों की शक्ल में आती है, जड़ें होती हैं पौधे की, इसको आपने अच्छी तरह से कूट के छान लेना है। छान के बाद इसकी जब 2 चम्मच जो है वो आपने 2 कप पानी में डालने हैं। जब 2 कप जो पानी है वो 1 कप पानी रह जाए, उसके अंदर आपने गुड़ थोड़ा सा डाल लेना है, और उसमें थोड़ी सी हल्दी जो है वह चम्मच का सिर्फ चौथा हिस्सा आपने उसमें डालना है। उसको दोबारा गर्म कर लेना है। जब आप चाहें कि वो पौना कप रह गया है, फिर आप उसको उतार लीजिए, ठंडा कर लें। 10 से 20 ml सुबह पिलाएं, 10 से 20 ml आप शाम में पिलाएं। ये बहुत ही कारगर और काबिल नुस्खा है। इंशाल्लाह इससे उम्मीद है कि आपकी बकरियां जो हैं वो ठीक हो जाए। अब जो भी नुस्खा आपको इनमें से मिले आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे नज़दीक इनमें 2 नुस्खे जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा कारगर है। एक जो पहला नुस्खा मैंने आपको बताया है वो बहुत ज़्यादा कारगर साबित है, जो लास्ट वाला बताया है ये भी बहुत कारगर साबित है। सेंटर वाले जो नुस्खे हैं, अगर आपको ये चीज़ें नहीं मिलती तो आप उनको भी इस्तेमाल कर सकते हैं, चूँकि हमने इस्तेमाल करवाए हैं ये, बल्कि बच्चों में भी हम इस्तेमाल करवाते हैं, तो इनका रिजल्ट जो है वो बेहतरीन आता है। तो इंशाल्लाह आपकी बकरियाँ जो है उनकी खांसी, सिर्फ खांसी ठीक होंगे बल्कि नज़ला और ज़ुकाम भी ठीक हो जाएगा। आपका बहुत शुक्रिया। वीडियो आपको पसंद आए, आपको रिजल्ट मिले, आप इसको लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि ये लाइफस्टाइल हेल्थ आपका अपना चैनल है। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।